चलो भाई। भैया ये कुणाल जी का घर कहाँ पड़ेगा? जी भैया मैं ही हूँ कुणाल, बताइए। ओ एक्चुअली आपका ज्वाइनिंग लेटर आया था लोको पायलट का। अरे वाह बेटा, तुम तो हमारा नाम रोशन कर दिए। और ये किस साला बैठा है नशेड़ी, पूरा दिन खांसते रहता है। लाइए भैया को हम ज्वाइनिंग लेटर दे देते हैं। अबे साले, नीचे से भी तुम ज्वाइनिंग लेटर ले सकते थे। ये लो। अरे भैया उसको नहीं देना था। अरे बेटा जल्दी लेटर उससे छीन। भारी मिस्टेक हो गया सर। अरे पापा पकड़िए इसे, नहीं तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा। और अभी तो रुको। बेटा लेटर तो आधा फट गया।